6 दांत है। 6 दांत। राज साहब इसका मदर रिकॉर्ड क्या है? जोली भाई साहब इसका मदर रिकॉर्ड है 26 किलो 387 ग्राम है, मुकलान गांव में। देव मुकलान। हाँ देव मुकलान। ठीक ठीक, बहुत बढ़िया। बाप बाप 10/6/99। और कोई ये- भी भाई डीएनए टेस्ट करा लियो इसका। और ये अपना 10/99 के बेटा 10 का बेटा है। हाँ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और पहलवान जी को दे दिया जी। भाई छोटे भैंसों भाई से का वेद बहुत- पहलवान है। बहुत नून ले जा धन्यवाद भाई, भाई, से कोई नून ले बोल जा। बांधा मुट्ठी बीच के दे दिया भाई ने, बहुत सम्मान किया छोटे भाई ने हमारा। ठीक है, बहुत बढ़िया राज भाई, बहुत ठीक है, धन्यवाद। राम राम सभी। अब पहलवान ने पीछे दे दिए, राज ने ले लिया। यो 1 का हक करोड़ का है। रामू दवानिया। रामू तो के घर की बात है सारे। कौन है ये बताओ।